ऊपर से आएंगे, ऊपर से बढ़िया रिएक्शन मिलेंगे। भाई रिएक्शन देख रहे हो भाई, क्या गजब के रिएक्शन मिल रहे हैं। चेक करो साइड में भाई, स्टैंड उठा लियो। ओ भाई भाई साहब क्या गूंज रही है भाई ये। वो भाई हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से इस YouTube चैनल पे, जो कि चल नहीं रहा है। तमाम कोशिश करने के बाद भी नहीं चल पा रहा है। तो इस चैनल पे आप लोगों का एक बार स्वागत है। मैं आपका होस्ट और दोस्त पीयूष वर्मा लेके आ गया हूँ आप लोगों के लिए एक नई और प्यारी सी वीडियो। फर्स्ट ऑफ ऑल तो आज का ब्लॉग हम शुरू कर रहे हैं भाई 1.5 हफ्ते बाद। टाइम ये लग रहा है, बिजी शेड्यूल इतना चला हुआ है और लाइफ ऐसी हो चुकी है भाई, ऐसी कंडीशन चली हुई है लाइफ में कि मन ही नहीं कर रहा ब्लॉग करने का, कुछ करने का मन नहीं कर रहा है। प्रॉब्लम इतनी सारी चली हुई है, सब बाइक्स पे जाते जाते बात करेंगे। अभी मैं आपको बता देता हूँ मोटा मोटा सा क्या सीन है आज का। आज का ब्लॉग शुरू कर रहा हूँ सुबह के, अभी 10:30 हो रहे हैं। तो आज मेरा एग्जाम है, यूनिवर्सिटी जा रहा हूँ। आप लोग बोलेंगे भाई तुम तो अंदर, मैंने ड्रेस डाली हुई है, ये आपको दिखा देता हूँ मैं। ये चेक करो, ये आई कार्ड, ड्रेस वगैरह सब कुछ मैंने डाली हुई है। बाहर मैंने डाला क्योंकि ठंड लगती है भाई बाइक पे। बाकी बातें आपसे बाइक पे जाके करते हैं। अगर से हेलमेट पहनता हूँ, बाइक करता हूँ कोल्ड स्टार्ट, निकलते हैं। अब आप कोल्ड स्टार्ट चेक करो इसका। अब सुनना गाइस, क्या गजब का कोल्ड स्टार्ट करती है भाई। ये करते हैं इसको स्टार्ट। सुनाई दे रहा है गाइस, मेरे को नहीं लग रहा आपको मेरी आवाज नहीं आ रही होगी। इतनी लाउड है भाई, मेरे को पता है मेरी आवाज आई नहीं रही होगी आपको। तो अभी जरा एंजॉय करो इसको। अभी मैं रेप नहीं कर सकता, नहीं रेप करके दिखाता आपको कि कैसी साउंड कर रही है भाई। गजब साउंड करती है भाई, गजब। हवा देखो भाई कितनी प्रेशर मार रही है। चेक करो मेरा बल्ब लगाओ कैसे जा रहा है। ऑलराइट गाइस, आ चुके हैं कैमरे पे। थोड़ा सा थ्रॉटल अप करते हैं भाई, बाकी और करते हैं आपसे बातें। जब से एग्जॉस्ट इंस्टॉल करवा रखा है भाई, नेक्स्ट लेवल पावर हो रखी है इसकी, नेक्स्ट लेवल। कोई पता नहीं कब आपको बूस्टअप दे देती है भाई, ये निकल जाती है नीचे से। मन तो ऐसे करता है कि भगा दे इसको, उड़ा दे आते ही, लेकिन ऐसा कर नहीं सकते गाइस। थोड़ी देर तो आराम से ही चलना पड़ेगा। तो गाइस आज जा रहा हूँ एग्जाम देने यूनिवर्सिटी वाला। मैंने पहले भी एक ब्लॉग डाला हुआ है, आपने बढ़िया प्यार दिया था भाई। लेकिन गाइस पता क्या सीन है यार, मैंने शुरू में एक बात बोली कि आप लोगों का फिर से स्वागत है इस चैनल पे, इस YouTube चैनल पे जो कि ढंग से चल नहीं रहा है, जो कि ग्रो नहीं कर रहा है। तो भाई सही बात है, ग्रो नहीं कर रहा है क्योंकि आप लोग सपोर्ट नहीं दिखा रहे हो यार, प्यार नहीं दिखा रहे हो। वीडियो देखते हो मेरे को पता है, मतलब ज़्यादा बंदे नहीं, 200-300-400 बंदा वीडियो देखता ही देखता है भाई। मेरे लिए काफ़ी है इतना। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि मेरे 50,000 व्यूज़ हो एक वीडियो पे या 1 लाख व्यूज़ हो हर वीडियो पे। नहीं भाई, मेरे को जितने बंदे देख रहे हैं ना, जेन्युइन बंदे हैं, वो मेरे को काफ़ी है, मेरे लिए सफिशिएंट है। लेकिन जो बंदे देख रहे हैं ना भाई, कम से कम वो तो रिस्पांस करे। तो आप लोग वीडियो देखते हो भाई, रिप्लाई कर दिया करो। कुछ अननोन फॉलोअर्स हैं, उनको तो चलो क्या ही बोल सकता हूँ मैं, जब अपने ही बंदे कमेंट नहीं कर रहे हैं भाई, बंदे लाइक नहीं करते हैं, कमेंट नहीं करते भाई। कमेंट कर दिया करो, कितना सा टाइम लगता है यार। कुछ भी कमेंट कर दिया करो, वीडियो में आपको कुछ गलत लगा, मैं कुछ भी ओवर बोल रहा हूँ, तो आप उस पर कमेंट करो यार। कमेंट उसी चीज़ के लिए बनाए गए हैं। अभी चलते हैं फटाफट से, एक बंदा अपने साथ और जाएगा भाई। उसके पास बाइक, उसके पास अपना बाइक है शायद, पैशन, होंडा पैशन कुछ ऐसा, पता नहीं, होंडा शाइन कुछ ऐसा शायद बाइक है। आकाश मेरे साथ, मेरा ही क्लासमेट है, अपना ही बंदा है, अपना ही लौंडा है वो भी। लेकिन उसकी बाइक आपको पता, फिर साथ तो चल नहीं पाएंगे हम। आप निकल रहे हैं भाई सीधा यूनिवर्सिटी के लिए। आकाश भाई, अपना आकाश आगे निकल गया है क्योंकि उसके पास था भाई, आपको पता है पैशन यार। मैं बार पैशन बोल रहा हूँ, होंडा साइन उसके पास है, होंडा साइन। तो मैं कहा तू आगे निकल यार, नहीं तो फिर वेट करता रह जाऊँगा मैं उसका। उसको भेज दिया आगे, अभी उसको पकड़ते हैं जाके। कर रहे हो रोड की हालत चेक कर रहे हो, ये देखो धूल मिट्टी भाई साहब। इसीलिए मैं बाइक नहीं चला रहा हूँ भाई आजकल, ना मैं ब्लॉग कर पा रहा हूँ यार। ऐसे रोड में चलाना कैसे है बाइक, इतने आराम से मैं चला नहीं सकता।
भाई डिपर ही डिपर चलते हैं इस रोड में, डिपर ही डिपर। पास कैसे लेंगे इन डिपरों से? लेकिन साउंड का फायदा है भाई, साउंड का। ये जो एग्जॉस्ट आप देख रहे हो ना, इसका फायदा है भाई। भाई ये क्या कर रखा है भाई रोड पे? भाई साहब क्या पुल करती है एमटी। भाई क्या अग्रेसिव हो रही है भाई ये, कसम से भाई। उछलती है ना एकदम से, निकलती है नीचे से, ऐसा लगता है आपके कंट्रोल से बाहर जा रही है भाई। अगर गलती से इसको पूरी रेस एकदम से दे दी ना भाई, निकल जाएगी नीचे से। लीन पे तो वैसे ही निकल जाएगी क्योंकि लाइट वेट है भाई। रोड की हालत देख रहे हो, इतनी धूल में अगर इतनी स्पीड में निकाल दी ना तो भाई बाइक वाला तो बचेगा कहाँ। ओ भाई साहब, चला है भाई अपना भाई आकाश आके CH01B। हो बाबा जी, तो भाई ये पकड़ लिया हमने इसको यहाँ पे। भाई यहाँ तो रास्ते ही होंगे। अब ऊपर होके आते यार, ऊपर से आएंगे, ऊपर से बढ़िया रिएक्शन मिलेंगे। देख रहे हो रिएक्शन? भाई रिएक्शन देख रहे हो भाई, क्या गजब के रिएक्शन मिल रहे हैं। ये रिएक्शन चेक करो भाई। स्टैंड उठा ले। ओ भाई बच गया भाई, शुक्र है छोटे से पत्थर में लगा भाई। बंदा बिना स्टैंड से ही, यहाँ पे सब ऐसे ही चलते हैं पर मस्त होगी। बस ये पिछले क्या हो रहा है भाई साहब। साला सिस्टम मिल जाता है। तेरे से तार चिपक दे
हेलो डूड, शक्ल देखो डूड अपनी। ये चेक करो, देखो धूल पूरा हाल मेरे वैसे हो रखी, मेरे वैसे हो रखी धूल। लेट्स स्टार्ट गाइस, इस टाइम की शो। भाई साहब क्या गूंज रही है भाई ये। वो भाई, भाई साहब क्या तहलका मचा रखा है भाई इसने। भाई साहब ये नहीं पॉकेट रॉकेट है भाई, ये पॉकेट रॉकेट।